ਇਹਦੀ ਨੱਤ ਨੂੰ ਆਵੇ ਆਵੇ ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਇਹ ਆਵੇ ਆਵੇ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਤਾਂ ਆਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਕਲਾਲ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਗਾਏ ਦੀ ਚਵਾਈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। पानी पिया देखो भाई ट्रैक्टर साडा ट्रैक्टर आओ जी मझां नूं पानी पियाउण लगे जी भाई मझां नूं पानी पियाउण लगे मझां नूं छड्डता जे पानी पियाउण अज भी छड्डता झोटा भी छड्डण लगे जी। चलो भाई शाबाश चलो भाई आज बच्चा भी खोलता ही यार निका जा बच्चा मारता ही तेरी थोड़ी देर साढ़ा आता है तो अं पानी पियाउण दे अज कोई घरे है नहीं है पानी पियाउण लगे वंडा भी पट्ठे भी सुक्के ही है थोड़ी थोड़ी चरी लाई हरा पट्ठा लाया पट्ठे खत्म होए ते पानी पिया रहे लो जी ये भाई दो जने पानी पियाउंदे जी एक जना इत्थे नहाउंदा जी मझां ते एक जना उत्थों छड्डदा ते माल आ भाई आ झोटा जे झोटा नवां झोटा बनिया जे भाई घर दी मझ दा झोटा है ते घरे असीं सारा कुछ लाया वेखो भाई चक्की भी लाई जे आटा पीण वाली आ भाई आने वाले वक्त का झोटा है भाई हीरो है आने वाले व्लॉग जिन्ने इस झोटे दे आया करनगे भाई इस वास्ते तैयार हो चैनल को सबसक्राइब कर लो जे झोटे दी वीडियो वेखने तो चैनल को जल्दी जल्दी सबसक्राइब करो तो वीडियो को शेयर भी करा करो अपने एक्टिव मैंबर आने वाली वीडियो तबाही दी वीडियो वायरल वीडियो एंड लैवल वीडियो भाई एंड लैवल इस वाले चैनल में सबसक्राइब कर लो जल्दी जल्दी हुण एदी बारी जे बस एदी नत्त नूं आवे आवे आ पता नहीं की कर रही ये आवे आवे ये की कीता ये तेरी तो आह तो नहीं भाई कलाल जी कड़ाला तो नहीं पै गई लो जी आ नहाया ही जी चल भाई शेर तैयार माज नहाने चल जल्दी भाई जल्दी आ भाई दो निम्मा लाइया एक दा ते कबाड़ा आ गया एक कबाड़ बन गई एक अजे भी बस कबाड़ ही है समझ लो जी इधर वाली निम वेख लो जी भाई वेखो भाई मझां वेखो यार मझां गावां बनिया असीं वेखो कट्ठे वेखो कट्ठा वेख की कर रहा है कट्ठा वेख इंजॉय कर रहा जी इंजॉय आ छोटे छड़ालू छोटे बच्चे जे सारे आ भाई रानी जे रानी आ वे इधर ए वेखो आ वेखी ये मारदा जे एडा कि जे आ मझां दे इंतजार करो भाई आ झोटे दियां वालदा है एक नानी पड़दानी एक झोटे दी वालदा है चेक करो भाई चेक मझां सुथरियां रखियां बेचनियां भी जिन्हें लैनियां होण तो राबता कर सकदा देखो भाई लो जी दोवें वड्डियां मझां आ गईयां ने पानी पीण विच मैदान दे आ गईयां ने विच मैदान दे वड्डियां मझां आ गईयां दोवें ये दोवें वड्डियां मझां ने भाई
ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਆ ਜੇ ਇਹ ਆ ਮੱਝ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ ਭਈਆ। ਮੱਝ ਅਸੀਂ ਵੇਚਣੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਪਰ ਵੈਸੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ। ਇਹ ਮੱਝ ਵੱਡੀ, ਇਹਦਾ ਝੋਟਾ ਅਗਲਾ ਝੋਟਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੱਝਾਂ ਵੇਖ ਫਿਰ ਪਿਛਲੇ ਬਲੌਗ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਜਦੋਂ ਡੇਂਜਰਸ ਬੋਲ ਜਿਹੜਾ ਵੇਖਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਇਹਦਾ ਬੇਟਾ ਸੀ। ਇਹਦਾ ਬੇਟਾ ਇਸ ਮੱਝ ਦਾ ਬੇਟਾ ਸੀ, ਲਾਡਲਾ ਬੇਟਾ ਸੀ ਇਹਦਾ, ਲਾਡਲਾ। ਆਖਰ ਤੱਕ ਐਂਡ ਤੱਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਐਂਡ ਤੱਕ। ਐਂਡ ਤੱਕ ਐਂਡ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਛੱਡਦਾ ਸੀ, ਨਾ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ ਸੀ, ਨਾ ਇਹ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਸੀ, ਨਾ ਇਹ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਸੀ, ਨਾ ਉਹ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ ਸੀ। ਐਸਾ ਲਾਡਲਾ ਬੱਚੇ ਛੋਟਾ ਸੀ। ਮੱਝ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ ਬਈ, ਖੂਬਸੂਰਤੀ। ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਚੈੱਕ ਕरो ना हीरा मज दी, लांब लूंब भी चेक कर लो। माशाल्लाह माशाल्लाह का कमेंट जरूर कर देना भाई, माशाल्लाह का कमेंट। ऐसी नखरेली मज किसी दे नाल पानी नहीं पींदी है, कल्ली पानी पींदी, कल्ली। टाइम आ गया चवाई का, चवाई का टाइम आ गया जो बंदा चौन लग पे मझा भैया। पानी पूनी पिया लिया सी ते हुण आ गया टाइम चवाई का। चवा चवा दहा चवा चौदे भाई मज चौदे भाई चोल ने आज मज भाई चौथी मज एक मज चौथी है। बंदा धार भी लेंदा है। वाह क्या बात है, क्या बात है भाई। हुण केड़ी चौन जा चौन लगा जे, चौन लगा जे भाई। खोल दे भाई। दही भाई चौन आस्ते पहाड़ा पाता जी। पहाड़ा पाता जी, टंगा पा लो भी टंगा पाउन लगा है। आ पा दे टंगा, लो जी टंगा पाता जी। है मज ने चारा हम आपे धारा ला देनी है, वो धारा लाई आती है ना। दिखा थान दिखा। आ वेख लो धारा थान कढ़ाई आ रही, आपे धारा पा लिया। इधर गां भी चौन लगा जे, गां बनती जी अंदर ते आ वच्छा छड़न लगे जे, वच्छी है वच्छी। वाह वाह पाउन लगा टंगा भी एडी वड्डी जी गां वच्छी है पिछे चंगाई का दुध। ढुड्डा मार ढुड मार बस दो मुँह मराने से बस पसमाती है। हाँ वेख लो भाई। लो जी गाय की चवाई हो रही है। थामने ले लेना ये बना तो एक रोक के बना तो 1 मिनट। चवाई देखो माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह
चेक ਤੋਕੜ ਹੋ ਗਈ ਦੁੱਧ ਚੱਡਾ ਮਾਸ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਚੱਡਾ ਚਵਾਈ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਚਵਾਈ ਇੱਧਰ ਵੀ ਬੈਠਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਹਦੀ